हेलो फ्रेंड्स, मीरा's किचन में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में लखनऊ का मशहूर चिकन बटर मसाला की रेसिपी शेयर करने वाले हैं। ये रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। आप इसे घर पे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। आप इसे घर पर ट्राई करिए, ये आपको रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ 2 प्याज को चॉप कर लिया है, 1 टमाटर को चॉप कर लिया है, कुछ हरे धनिया के पत्ते लिए हैं, 1 चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट लिया है, 1 चम्मच फ्रेश क्रीम ली है, 2 चम्मच सरसों का तेल, बटर का 1 पीस लिया है, नमक स्वाद अनुसार, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर लिया है, आधा चम्मच हल्दी का पाउडर लिया है। 1 केजी चिकन को यहाँ हमने धुल कर रख लिया है। 1/4 चम्मच गरम मसाला, 1 चम्मच साबुत जीरा, 1 चम्मच काली मिर्च, 1 चम्मच साबुत धनिया, 5 से 6 लाल मिर्च, 4 तेज पत्ते, 2 दालचीनी के टुकड़े, 7 से 8 लौंग, 2 बड़ी इलायची। यहाँ हमने चिकन को एक बाउल में ले लिया है। अब हम इसमें आधा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे, नमक डालेंगे और इसे अच्छे से मैरिनेट कर लेंगे। हमें इसे अच्छे से मैरिनेट कर लेना है और इसे 30 मिनट के लिए ढककर रख देना है। यहाँ हमने एक नॉन स्टिक पैन को गैस पे गरम होने के लिए रख दिया है। पैन गरम हो गया है। अब हम इसमें काली मिर्च डालेंगे, साबुत जीरा डालेंगे, साबुत धनिया डालेंगे, लौंग डालेंगे, बड़ी इलायची डालेंगे, दालचीनी के टुकड़े डालेंगे, लाल मिर्च डालेंगे। हमें इसे 5 मिनट तक अच्छे से रोस्ट कर लेना है। देखिए कितने अच्छे से ये रोस्ट हो चुका है। हमने यहाँ इसे मिक्सर ग्राइंडर में पीस कर फाइन सा पाउडर बना लिया है। हमने यहाँ कढ़ाई को गैस पे रख दिया है गरम होने के लिए। अब हम इसमें तेल डालेंगे। जैसे ही हमारा तेल गरम हो जाएगा, हम इसमें बटर का टुकड़ा डाल देंगे। देखिए बटर का टुकड़ा भी अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें तेज पत्ते डाल देंगे, आधा चम्मच जीरा डाल देंगे, चॉप किया हुआ प्याज डाल देंगे। हमें प्याज को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई करना है। देखिए प्याज भी धीरे धीरे गोल्डन ब्राउन होने लगे हैं। अब हम इसमें आधा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसे करछी से चलाते रहेंगे। हमें अदरक और लहसुन को अच्छे से पका लेना है, नहीं तो इसका कच्चापन चिकन में रह जाता है। अदरक और लहसुन अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसमें मैरिनेट किया हुआ चिकन डाल देंगे। हमें चिकन को अच्छे से पका लेना है। देखिए चिकन का कलर भी हल्का सा चेंज हो गया है। अब हम इसमें नमक डाल देंगे, चॉप किया हुआ टमाटर डाल देंगे और करछी से चलाते रहेंगे। देखिए टमाटर भी गल चुका है। अब हम इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे, हल्दी पाउडर डाल देंगे और इसे थोड़ी देर तक हम अच्छे से भून लेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है चिकन का। अब हम इसे कवर करके 15 मिनट तक अच्छे से पकने देंगे। 15 मिनट हो चुका है। अब हम कवर हटा के देखेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है चिकन का और चिकन भी हमारा ऑलमोस्ट पक चुका है। इसी तरीके से हम करछी से चलाते रहेंगे। अब हम इसमें जो रोस्ट करके हमने मसालों को पीस के रखा था उसे डाल देंगे और इसे अच्छे से करछी से चला देंगे।
जिससे मसालों का जो फ्लेवर है वो अच्छे से चिकन में चला जाए। आप इस तरीके से बटर चिकन मसाला बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है इसका। अब हम इसमें 1 चम्मच देसी घी डाल देंगे। देसी घी से जो चिकन होता है वो बहुत सॉफ्ट बनता है। अगर आपको ग्रेवी पसंद है तो आप पानी डाल सकते हैं। हमने यहाँ 1 कप पानी का यूज़ किया है। अब हम कड़छी से चला देंगे और इसे कवर करके 20 मिनट तक हम इसे पकने देंगे। 20 मिनट हो चुका है। अब हम कवर हटाकर देखेंगे। देखिए चिकन का कलर बहुत अच्छा आ गया है और हमारा चिकन भी बहुत अच्छे से पक चुका है। आप इस तरीके से चिकन बटर मसाला घर पर बनाइए। आप एक बार बनाएंगे, आपका बार बार मन करेगा बनाकर खाने का। ये आपको उंगलियां चाटने पर मजबूर कर देगा। अब हम इसमें गरम मसाला डाल देंगे और इसे अच्छे से कड़छी से चला देंगे ताकि गरम मसाला का जो फ्लेवर है वो अच्छे से चिकन में चला जाए। अब हम ऊपर से हरे धनिया के कुछ पत्ते डाल देंगे। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमारा चिकन बटर मसाला बनकर तैयार हो गया है सर्व करने के लिए। ये बहुत टेस्टी बना है। अब हम इसे बाउल में निकाल लेंगे। हमने यहाँ चिकन बटर मसाला को सर्व कर लिया है। आप इसे चपाती के साथ, चावल के साथ खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में। आप इसे घर पर ट्राई करिए, खाइए और अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करिए। अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियोस को लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और नीचे दिए हुए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि आपको आने वाले वीडियो की सारी अपडेट्स मिलती रहे। थैंक यू।